जो मैं सोच रहा हूँ, हम दूसरी दुनिया में पहुँच गए। हैं? एक और योद्धा? मुखोदा सुयोशी, उम्र 27 साल। आपकी खास स्किल है ऑनलाइन चीजें खरीदना। क्या मतलब? यहाँ ऑनलाइन चीजें ऑर्डर कर सकते हैं। स्किल का कोई काम भी है? इसमें स्किल वाली तो कोई बात नहीं। लगता है आपके पास बस यही एक स्किल है। बाकी तीनों के पास हद से ज्यादा ताकतवर स्किल्स हैं। आपको यहाँ बुलाया गया है, इसलिए आपको हमारे राजा से मिलना होगा। अच्छा, राजा से मिलना है। डीमन किंग कभी कभार हमारे रिजसेगर देश पर हमला कर देता है। इस राज्य में शांति स्थापित करने में क्या आप हमारी मदद करेंगे? उस डीमन किंग को शायद पता होगा कि आप वापस अपनी दुनिया में कैसे जा सकते हैं। मैं ऐसे राक्षस को जिंदा नहीं छोड़ूंगा जो दूसरों की परेशानी का कारण हो।